अस्सलामुअलैकुम नाजरीन आजकल के इस जदीद दौर में जहाज़ का सफ़र दुनिया का महफूज तरीन और तेज़ तरीन सफ़र समझा जाता है। लेकिन दूसरी तरफ रिस्क फैक्टर्स को भी नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता, क्योंकि बुरा वक्त कभी इंसान को बता कर नहीं आता। अगर बुरा वक्त आपकी किस्मत में लिख दिया गया हो तो ये आरामदेह सफ़र भी आपको मौत की नींद सुला सकता है। लेकिन अगर आपकी किस्मत में मज़ीद सांसें लिखी हों तो कोई भी आफत आपका कुछ भी नहीं बिगाड़ सकती। इसलिए ही आज की इस वीडियो में हम आपको प्लेन्स की 3 ख़तरनाक तरीन और ज़बरदस्त तरीन लैंडिंग्स के बारे में बताएंगे, जो कि किसी मौजज़े से कम नहीं। लेकिन दोस्तों, वीडियो में मज़ीद आगे बढ़ने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि अगर आपने इस वीडियो के नीचे रेड बटन पर क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को भी ऑन कर लें, क्योंकि फ्यूचर में इस तरह की इंटरेस्टिंग वीडियो आपके लिए इस चैनल पर आती रहेंगी। लैंडिंग नंबर 1, US एयरवे A320। दोस्तों, ये वाक़या है साल 2009 का, जब एक US एयरवे A320 150 मुसाफिरों को साथ लेकर न्यूयॉर्क से नॉर्थ कैरोलिना जा रही थी। तमाम मुसाफिर मुकम्मल पुरसुकून थे। उड़ान भरने के चंद ही मिनट बाद जब प्लेन 3000 फीट तक पहुंचा तो जहाज़ के पायलट्स को इंकिशाफ हुआ कि जहाज़ के इंजन में आग लग चुकी है। और आग लगने की बड़ी वजह यह थी कि प्लेन को टेक ऑफ करने के कुछ वक्त बाद प्लेन परिंदों के एक बड़े झुंड से टकराया था, जिसके नतीजे में प्लेन में आग लगी थी। जब इस बात का पता जहाज़ में मौजूद मुसाफिरों को लगा तो जहाज़ में एक बड़ी हलचल मच गई। अब ये इम्तिहान था पायलट्स की हाजिर दिमागी का, क्योंकि अगर प्लेन की जल्द से जल्द लैंडिंग ना करवाई गई तो सब कुछ राख में मिल जाना था। इसलिए जहाज़ के कैप्टन ने जहाज़ को शहर से थोड़ा दूर एक रिवर पर उतारने का फैसला किया। जब इस प्लेन को पानी में क्रैश किया गया तो हर तरफ नाउम्मीदी थी, मगर खुशकिस्मती से लाइफ गार्ड की मदद से सब लोग बच के। चंद मुसाफिरों को हल्की और चंद चोटें आईं। लैंडिंग नंबर 2, रूफलेस लैंडिंग। नाज़रीन, क्या आप तसव्वुर कर सकते हो कि दौरान परवाज़ जहाज़ की छत ही उड़ जाए, लेकिन जहाज़ का पायलट अपनी कमाल महारत से इस प्लेन को बगैर किसी नुकसान के लैंड करवा दे। ये वाक़या है अप्रैल 1988 का। ये एक अमरीकी फ़्लाइट थी जो कि 35 मिनट के सफ़र पर जा रही थी। जहाज़ को टेक ऑफ किए 30 मिनट गुजर चुके थे। जहाज़ में मौजूद सब मुसाफिर पुरसुकून और जहाज़ के सफ़र को इंजॉय कर रहे थे। जहाज़ बहुत ऊंचाई पर था कि अचानक हवा के कम दबाव की वजह से जहाज़ के एक हिस्से की छत ही उड़ गई। अब वहाँ सूरत हाल ये थी कि वहाँ ना तो इमरजेंसी में ऑक्सीजन थी और सर्दी इतनी थी कि इंसानी जिस्म बर्दाश्त नहीं कर सकता था, और इसके अलावा जहाज़ का एक इंजन भी साथ छोड़ गया था। अब इस तरह के जहाज़ की लैंडिंग करवाना एक आजमाइश थी, लेकिन जहाज़ के पायलट ने इस जहाज़ को बगैर किसी नुकसान के लैंड करवाया। ये लैंडिंग दुनिया की सबसे खतरनाक तरीन लैंडिंग है और इस लैंडिंग को आज भी याद किया जाता है, और इस लैंडिंग के दौरान सिर्फ एक मौत वाक़या हुई। लैंडिंग नंबर 3, बोइंग 747 इन स्मोकिंग क्लाउड। नाज़रीन, ये वाक़या है जून 1982 का, कि जब एक जहाज़ बोइंग 747 ने मलेशिया के एक एयरपोर्ट से उड़ान भरी। टेक ऑफ करने के कुछ ही मिनट बाद मुसाफिरों को लगा कि जहाज़ में कुछ बड़ी गड़बड़ है, क्योंकि जहाज़ के इर्द गिर्द उस वक्त धुआं ही धुआं जमा हो चुका था और जहाज़ के पायलट को भी हर तरफ धुआं ही नज़र आ रहा था। ऐसा अमूमन उस वक्त ही होता है कि जब जहाज़ किसी बड़े तूफान से टकरा जाए और जहाज़ के हर इंजन में आग लग चुकी थी। इस किस्म की सूरत हाल में पायलट्स ने वापसी का फैसला कर लिया, मगर जहाज़ में मौजूद मुसाफिर मुकम्मल नाउम्मीद हो चुके थे। अचानक सबको ज़िंदगी की उम्मीद उस वक्त नज़र आई जब जहाज़ के एक इंजन ने काम करना शुरू कर दिया, और फिर कुछ किस्मती से और प्लेन की महारत की वजह से ये फ्लाइट बगैर किसी बड़े नुकसान से लैंड कर गई और कोई भी जानी नुकसान ना हुआ। ये आग और धुआंधार हकीकत एक आतिफशां पहाड़ का था, जिसके नतीजे में ये वाक़या पेश आया था। जी तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपने जाना दुनिया में होने वाली 3 खतरनाक जहाज़ की लैंडिंग के बारे में। आई होप आज की इस वीडियो ने आपकी ज़िंदगी में इन्फॉर्मेशन की सूरत में वैल्यू ऐड की होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो आप इस वीडियो को लाइक भी कर सकते हो। आज की इस वीडियो में इतना ही। नई वीडियो आने तक अपना और अपने प्यारों का बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।